हेलो, वेलकम बैक टू द चैनल। एक्चुअली आज हम एक पीसी बनाने वाले हैं क्योंकि मेरा जो पीसी है थोड़ा पुराना हो गया है, आउटडेटेड हो गया है। तो एक पीसी मंगाएंगे, मतलब बनवाएंगे, ऑनलाइन उसके कंपोनेंट मंगाएंगे और उसके असेंबल से लेके इंस्टॉलिंग सब करेंगे। पर आज क्या क्या पार्ट्स मंगा रहे हैं मैंने ऑलरेडी सारा डिटेल लिख के रखा है कि क्या मंगाना है क्या नहीं। और आज तो ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं पहले, फिर देखते हैं। तो मेरे को एक्चुअली क्या चाहिए था कि हाई एंड पीसी बनाना है और पर अभी ग्राफिक्स कार्ड मैं अफोर्ड नहीं कर सकता, तो इसलिए मैं पर सबसे हाई एंड पीसी मेरे को चाहिए ताकि मैं अगले 10 साल तक भी चला सकता हूँ। तो इसलिए मैंने सोचा एक काम करता हूँ, कोर i9 का 12 जनरेशन प्रोसेसर ले लेता हूँ। 13th मेरे को ज़रूरत है नहीं और ऊपर से भी नया नया प्रोसेसर है तो थोड़ा सा इशू भी हो सकता है शायद, इसलिए मैं 12 में स्टिक करना चाहता हूँ। ठीक है, तो इसलिए आज 12 जनरेशन का प्रोसेसर लेंगे। और क्योंकि 12 जनरेशन का प्रोसेसर LG 1700 का मदरबोर्ड सपोर्ट करता है, वो एक लेंगे। 32 GB का रैम रखेंगे और 32 GB का रखेंगे। एक सिंगल रैम नहीं रखेंगे, दो 16-16 के रखेंगे क्योंकि जैसे सिंगल में क्या होता है थोड़ा सा क्लॉक स्पीड स्लो मिलता है और डबल में थोड़ा ज़्यादा मिलता है, इसलिए दो 16-16 के रखेंगे। और क्योंकि i9 का प्रोसेसर है तो अपने को एक CPU कूलर भी चाहिए और वो भी लेंगे। लाइट थोड़ी कम है क्या, एक सेकेंड। तो CPU कूलर भी लेंगे और मैंने सोचा है कि थोड़ा अच्छा वाला लेंगे ताकि इनकेस हमें फ्यूचर में ग्राफिक्स कार्ड अपग्रेड भी करना होता है तो कोई इश्यू नहीं होगा। ठीक है, और हम एक M.2 का SSD लेने वाले हैं क्योंकि आजकल यही सही सबसे सही मतलब पड़ रहा है कि स्पीड के मामले हो गया, राइट स्पीड हो, डाउनलोड स्पीड हो, अपलोड स्पीड हो, सब कुछ सही रहता है और इसमें थोड़ा सा फास्ट भी ज़्यादा अच्छा होता है। ठीक है, बाकी मेरे पास मॉनिटर है तो इसलिए मॉनिटर नहीं मंगाने वाला आज। और बाकी देखते क्या क्या कंपोनेंट। हाँ, और एक बात, और मैं सोच रहा था कि पहले कि 800 या 1000 वाट का लूंगा PSU, पर सोचा कि नहीं अभी काम करता हूँ क्योंकि बजट थोड़ा टाइट है, तो इसलिए अपने को एक काम करना पड़ेगा। 600 वाट का PSU सही रहेगा। ठीक है, तो आज वो लेते हैं। तो अभी ओपन करते हैं हमारे पीसी में Amazon। ठीक है, और इसमें सर्च करते हैं कोर i9 12th जनरेशन प्रोसेसर। क्यों आ रहा है? हाँ, ओ ये 70,000 का है। नहीं नहीं, ये लेंगे 43,000 क्योंकि मेरा टोटल बजट 80,000 के आसपास है। 80,000 ज़्यादा स्टिल, बिना ग्राफिक्स कार्ड का हाई एंड पीसी बनाना भी बहुत टफ होता है, तो इसलिए हम ये लेंगे। मैं 11 भी ले सकता था पर मेरे को 11 नहीं चाहिए, मेरे को 12 चाहिए क्योंकि मेरे को आगे काम आया काफ़ी। ठीक है, ये देखिए, ये KF आपको बता देता हूँ एक चीज़, अगर आपको नहीं पता मैं वो बता देता हूँ। ये KF मतलब कि के मतलब होता है अनलॉक्ड होता है, कि मतलब मान लो इसमें जितना भी स्पीड ये जो 5.2 GHz का मिल रहा है ना, तो ये उसका एक्सटेंड मतलब ये हाईएस्ट है। ठीक है, और एफ मतलब आपको प्रोसेसर चाहिए ही चाहिए, सॉरी ग्राफिक्स कार्ड चाहिए चाहिए। तो अपने को ऐसा एक प्रोसेसर चाहिए जिसमें बिना ग्राफिक्स कार्ड का चल जाए। दैट मीन्स ये के वाला प्रोसेसर जो है ये हो जाएगा। 43,000 समथिंग है, उसको करते हैं ऐड टू कार्ट। ठीक है, और क्योंकि ये LG 1700 एक्चुअली आपको जब मदरबोर्ड भी ले रहे हो या प्रोसेसर ले रहे हो तो आपको देखना पड़ेगा कि कौन से मॉडल का आपको उसमें फिट आ रहा है। ठीक है, मेरे को LG 17 चाहिए, 1700 मदरबोर्ड। DDR4 ही लेता हूँ क्योंकि DDR5 थोड़ा महंगा पड़ेगा, है ना। ये एक MSI B660M DDR4 भी सही है। ठीक है, वैसे मैंने सारा कुछ देख चुका हूँ कि क्या लेना क्या नहीं। देखो ये एक है 7,500 का है, बट ये i9 सपोर्ट करेगा कि नहीं करेगा, आई एम नॉट श्योर। तो अगर आप श्योर नहीं हो तो आप ऐसे जाके ना इधर क्वेश्चन आंसर भी कर सकते हो, तो लोगों ने बोला होगा कि ये करेगा कि नहीं करेगा। आई थिंक ये नहीं करेगा। एक सेकेंड, ये रहा को i9। देखो जैसे कि ये सस्ते में जाएंगे तो ये बता रहा है कि नहीं भाई, बस जरूरी नहीं है कि आपका 12 जनरेशन प्रोसेसर मतलब मदरबोर्ड हो तो हाई एंड वाला प्रोसेसर भी सपोर्ट करे।
तो ये i9 का सपोर्ट नहीं करेगा। ये ऐसे 11th जनरेशन बता रहे हैं, बट ये नहीं करेगा, ठीक है। जैसे कि 11th जनरेशन और 12th जनरेशन ऑलमोस्ट सेम होते हैं, मतलब मदरबोर्ड के हिसाब से, तो ये नहीं कर रहा, तो इसको हम नहीं लेंगे। तो हम एक काम करते हैं, इसको ट्राई करते हैं, ठीक है। ये पोर्ट वगैरह सारा बाद में देखेंगे, पहले i9 का सपोर्ट करता है कि नहीं करता पहले देख लेते हैं, ठीक है। i9 हाँ, ये देखो, ये लोग बोल रहे हैं कि हाँ i9 सपोर्ट करता है, तो इसको लेंगे। तो अभी इसके पोर्ट्स देख लेते हैं कि क्या क्या पोर्ट्स है। तो ये इसका माइक्रो ATX सपोर्ट, मतलब इसका साइज देख लीजिए, साइज की कितना बड़ा साइज है, क्या बड़ा है क्या नहीं, मतलब मदरबोर्ड का ये है। DDR4 का रैम सपोर्ट करता है अप टू 4600 mAh का, हाँ ठीक है। और ये PCI 4.0 का होता है, M.2 Gen 3 का भी सपोर्ट कर रहा है, और 2.5G लैन भी है। मतलब कि अगर आपके इंटरनेट स्पीड थोड़ा ज़्यादा चाहिए, मतलब 1 Gbps या फिर उससे ज़्यादा, तो ये सपोर्ट कर सकता है। तो हम इसको ले सकते हैं। इसका पोर्ट थोड़ा देख लेते हैं। ये HDMI एक पोर्ट है, और इसका VGA पोर्ट भी है, और USB 2.0, USB 2.0 और USB 3.1 भी है, ठीक है, लैन का है। और ये अपना एक होता है वो, अभी तो फिलहाल इतना आ नहीं रही, ये इसको बोलते से शायद PS2 या फिर ऐसा कुछ बोलते हैं पोर्ट, ठीक है। तो ये ठीक है, ये तो ऐसे आजकल इतना कोई यूज़ भी नहीं करता। ऐड टू कार्ट कर दिया हमने इसको भी। ये दोनों में ही सिर्फ प्रोसेसर और एक मदरबोर्ड में 53,000 के ऊपर हो गया, बताओ। अभी रैम है, सब कुछ है, ठीक है। तो रैम लेते हैं हम 16 GB का, 2 DDR4, 16 GB रैम DDR4। ये देखो, इस साइज छोटा है ना, ये लैपटॉप का है, हमें डेस्कटॉप का लिए चाहिए। ये XPG का है 2900, सही है, वैसे ही है। ये 3000 क्रॉस एयर का 3160 है, नहीं चाहिए। और क्रूशियल रैम का 2500 है, बट बहुत ही सस्ता लग रहा है, नहीं। क्रॉस एयर 3500, आई थिंक हमें एक है, पता नहीं कौन सा ब्रांड है, ठीक है। आई थिंक हमें इसमें जाना चाहिए, XPG का। ये रेटिंग भी सही है, और उसका स्पीड क्या है 3200 mAh, ठीक है। 2 ले लेंगे तो अपना 32 GB का हो जाएगा। तो ये 2 हम यहाँ पे ऐड करते हैं, ऐड टू कार्ट, ठीक है। और क्योंकि i9 प्रोसेसर है, तो अपने को एक CPU कूलर चाहिए ही चाहिए, क्योंकि बहुत गर्म होता है ये प्रोसेसर। CPU कूलर फॉर i9, फॉर i9 12 देखो, ज़रूरी है कि आप जो ले रहे हो वो सपोर्ट करेगा कि नहीं करेगा, क्योंकि यही है, बहुत प्रॉब्लम हो जाता है बाद में, क्योंकि आप ले लोगे और काम नहीं करेगा, है ना। फिलहाल ये क्रॉस एयर का एक है 10,500, देखो इसको। देखो, 3 फैन वाले भी ले सकते हो, 2 फैन वाले भी ले सकते हो, बट डिपेंड करता है कि अगर आप ग्राफिक्स कार्ड ले रहे हो तो 3 फैन वाले ले लो, अगर या फिर आपको अपग्रेड करना है। अगर नहीं करना तो 2 फैन भी ठीक है, इतना कोई इशू नहीं है। थोड़ा महंगा पड़ रहा है। मैंने एक डीप कूल का देखा था, जरा देखो जरा, डीप कूल CPU कूलर, जैसे कि ये देखो, डीप कूल का ये है, ये 8,000 के आसपास पड़ रहा है, ठीक है। और ये देखो, ये जरूरी है कि आपके जो मदरबोर्ड है वो उसमें सपोर्ट करता है कि नहीं करता है, सारा देख लेना। क्योंकि मेरा LG 1700 है, तो ये सपोर्ट करता है, ठीक है। इसको हम ले लेंगे, डीप कूल का। ओनली एक ही अवेलेबल है, वैसे ये स्टॉक अवेलेबल होता ही रहता है, तो ऐड टू कार्ट कर ही देते हैं। ARGB लाइटिंग वाइटिंग है, सब कुछ। अभी अपने को चाहिए एक PSU। मैंने डिसाइड जैसे किया था कि बोला था आपको 600 वाट का हमारे लिए काफ़ी रहेगा, तो 600 वाट का PSU चाहिए। सबसे पहले देखो, आ रहा है
आर्टिस्ट का है, आर्टिस्ट का भी ये 500 वाट का है, पर अपने को 600 वाट का चाहिए। तो ये एंड स्पोर्ट्स का है 600 वाट का नॉन मॉड्यूलर। नॉन मॉड्यूलर क्या होता है? व्हाट इज नॉन मॉड्यूलर? व्हाट इज नॉन मॉड्यूलर इन पावर सप्लाई? A power supply is a vital component that converts AC power from the wall। तो ठीक है, कोई बात नहीं। Has all the cables fixed। अच्छा, ठीक है, ठीक है, कोई इशू नहीं, इतना भी ओके। कहाँ गया ये? 2300 में रेट तो ठीक ठाक है। बाकी अगर थोड़ा सस्ता में मिल जाए तो मज़ा आ जाए। ये डीप कूल का पड़ रहा है भाई 5200, क्रॉस एयर का 17,000 भाई, 17,000 का खाली PSU। ठीक है, यही लेते हैं फिर। ये जो एंड स्पोर्ट्स का है हम इसका ले लेते हैं, ठीक है। पावर सप्लाई फॉर पीसी गेमिंग पावर सप्लाई, ठीक है, इसको भी ऐड टू कार्ट कर लेते हैं। अब अपने पास क्या क्या हो गया एक बार कार्ड में देख लेते हैं क्या क्या चाहिए। पावर सप्लाई हो गया, ये हो गया अपना कूलर हो गया, रैम हो गया, देन प्रोसेसर हो गया, और ये मदरबोर्ड भी हो गया। अभी अपने को चाहिए बस एक कैबिनेट। देखो हमने लिया है 3 कूलर वाला लिया है हमने, तो 3 फैन वाला कूलर लिया है। दैट मीन्स हमें ऐसा एक कैबिनेट लेना है जिसमें 3 कूलर फिट आता हो और वो साइज का भी हो, ये जरूरी है। मान लो कि आपने कूलर ले लिया बड़े और कैबिनेट छोटे, तो इशू हो जाना है, ठीक है। तो इसके लिए मैंने देखा हुआ था एंड स्पोर्ट्स का एक है जो कि इसके साथ वो फिट आ रहा है। मैंने ऑलरेडी रिसर्च कर रखा है, ठीक है। अगर आपको रिसर्च करना नहीं है तो इसको आप फॉलो कर सकते हैं, नहीं तो आप मेरे को वीडियो में पूछ लेना क्वेश्चन, मतलब कमेंट में, मैं आपको बता दूंगा, या फिर आपको सर्च करना है तो कर सकते हो, ठीक है। तो हम करते हैं इसको एंड स्पोर्ट्स का कैबिनेट। जो कि मैंने जो देखा था वो था ये क्या, ये वाला है। इसमें 3 है ना ऊपर, नहीं इसमें देखो 2 है, तो ये नहीं है। तो मैंने देखा था एंड स्पोर्ट्स का 690 कैबिनेट, जो कि 690 690 ना, ए रहा। तो इसमें अपने को मिलेगा ऊपर भी 3, मतलब रखने के लिए स्पेस है, और पंखा। ये बहुत बड़ा, काफी बड़ा कैबिनेट है, और यहाँ पे रह जाएगा अपना PSU, और मदरबोर्ड के लिए काफी भी स्पेस है। मतलब आप छोटा लो बड़ा लो कोई इशू नहीं है, ATX M8X माइक्रोटिक्स ATX कुछ भी लो, ठीक है। तो ये 6,500 का है, थोड़ा महंगा है, और इसको ले लेते हैं। देखिए अपने बजट से बाहर तो नहीं जा रहा, अभी 76,000 है। मेरे को लगता है कि हमने कुछ तो मिस कर रहे हैं। क्या मिस कर रहे हैं? एक दो, अच्छा मेन बात, हम हार्ड डिस्क मिस कर रहे हैं, जो कि हमने लेना था M.2 का M.2 SSD। देखो आपके ऊपर है कि आप कौन सा ले सकते हैं। ये क्रुशियल का भी है, मान लो आप 1 TB तो लेना चाहिए, क्योंकि 1 TB मेरे ख्याल से बहुत सही रहता है। तो 1 TB के लिए ये 500 MB का है 2,700। और सुनो एक सेकेंड, या तो आप ऐसा कर सकते हैं कि 500 GB का लेके हार्ड डिस्क लगा लो, पर उसमें भी क्या हो गया, उसमें भी होता है कि डेटा भी थोड़ा स्लो होता है। तो मैंने सोचा कि एक काम करते हैं, 1 TB डायरेक्ट लेते हैं, वेस्टर्न डिजिटल WD ब्लू, ये है 1 TB। ये ले लेते हैं, या फिर सैमसंग का भी एक है प्रो, स्पीड 7,000 MB/सेकेंड है, और अपना Gen 3 सपोर्ट करता है ना।
हाय ठीक है, ये वाला ले लेते हैं। ठीक है, कितने MB पे से है? 3500। और एक मैंने देखा था, कहाँ गया? अप टू ओके, 1 मंथ एडोब क्रिएटिव क्लाउड का सब्सक्रिप्शन है, 5 साल का वारंटी भी है। हाँ तो इसको ले लेते हैं। ठीक है, ऐड टू कार्ड करते हैं, ये लेना है, दूसरा कुछ है? ठीक है, इसी को ही ले लेते हैं। ओह पूरा 80,000 अपना पूरा एकदम बजट के हिसाब से हो गया है। ठीक है, अभी सबका वारंटी चेक कर लेते हैं कि किसका कितना वारंटी है। ठीक है, ये बहुत सारे वो रखा है टैब, सबको क्लोज करते हैं। तो ये जो है M.2 SSD, ये 5 साल का वारंटी है। ठीक है, और ये जो कैबिनेट है, वैसे उसमें कोई वारंटी गारंटी का तो सीन होता नहीं है, स्टिल हम देख लेते हैं कि कितने साल का वारंटी है। वो 1 साल का वारंटी है। इसमें शायद क्या ही आएगा इसमें, टूटने फूटने का तो वारंटी लोग कवर करते ही नहीं है। तो वारंटी में क्या लिखा है, इसमें क्या क्या कर सकते हैं? छोड़ो, 1 साल का वारंटी है। ठीक है, बाकी ये है PSU का वारंटी जो है, ये भी 3 साल का आई थिंक होगा, 2 साल का वारंटी है। ठीक है, और ये जो कूलर है डीप कूल का, इसमें 3 साल का वारंटी है। ठीक है, बाकी जो रैम है इसमें है 5 साल की वारंटी है। ठीक है, और ये वैसे RGB लाइटिंग नहीं करता, मतलब नॉर्मल लाइट वेट चलता नहीं है। हाँ ठीक है, तो ये 5 साल की वारंटी है। बाकी जो मदरबोर्ड है, देखो मेन प्रोसेसर, मदरबोर्ड और रैम का चाहिए और हार्ड डिस्क का चाहिए कि कितना वारंटी। 2 से 3 साल मेरे ख्याल से ठीक है, 3 साल कम से कम बहुत सही रहता है। ठीक है, तो ये जो है ये 3 साल का, इसमें भी वारंटी है, दैट इज ओके ऑल्सो। ठीक है, और ये जो प्रोसेसर है ये अपने को पड़ता है 3 साल का वारंटी है। ठीक है, और अपना टोटल पड़ रहा है कितना? 80,760 रुपये विदाउट मॉनिटर और विदाउट कीबोर्ड माउस, जो कि मेरे पास है ऑलरेडी। अगर आपके पास होगा तो आप ऐड कर सकते हैं। और इसमें भी क्या होता है कि कभी कभी बहुत सारे ऑफर भी आते हैं, लाइक HDFC का क्रेडिट कार्ड हो गया, ICICI का हो गया, फिर SBI का हो गया, इसमें 2-4 हज़ार और कम हो सकता है। ठीक है, तो आप 75,000 मान के चलो कि उसमें आ जाएगा। तो मैं इसको ऑर्डर करता हूँ अभी, और जब आ जाएगा और उसका अनबॉक्सिंग और वीडियो मेकिंग, मतलब इंस्टॉलिंग सारा करेंगे। ठीक है, तो आज का ये वाला वीडियो इतना ही। ठीक है, जल्दी से लाइक करो ताकि मैं इसको फटाक से नेक्स्ट वीडियो में डाल दूँ, इसका अनबॉक्सिंग और क्या नाम था, इंस्टॉलिंग। ठीक है, इंस्टॉलेशन। तो नहीं मिलते वो वाले वीडियो में, अगले वीडियो में। तो बाय बाय एंड लव यू ऑल। तभी तो पता नहीं क्या हो गया भाई।